हेलो स्टूडेंट, आज आप पढ़ेंगे साउंड ऑफ आई। फर्स्ट आपने साउंड ऑफ ए पढ़ लिया, साउंड ऑफ ई पढ़ लिया, अब आप पढ़ेंगे साउंड ऑफ आई। चलो देखते हैं। साउंड ऑफ आई। साउंड ऑफ आई में किस तरह से हमें पढ़ना चाहिए और क्या क्या कैसे पढ़ते हैं देखते हैं, है ना। जैसे आई प्लस कोई भी कॉन्सोनेंट हो सकता है, आई के साथ कोई भी कॉन्सोनेंट आई के बाद, तो उसको हम कैसे पढ़ेंगे। जैसे मान लो PIN पिन, RIN रिन, WIN विन, KICK किक, टिड, बिट। आप देख सकते हैं वर्ड आपके सामने लिखे हैं, पिन, रिन, विन, किक, टिड, बिट। और आई के बाद अगर मान लो कॉन्सोनेंट है, उसके बाद ई आता है, तो उसकी साउंड कैसे हो जाती है। आई प्लस कॉन्सोनेंट प्लस ई, तब उसकी साउंड क्या होती है। आई प्लस कॉन्सोनेंट प्लस ई, तब उसकी साउंड क्या होगी। जैसे BIKE, तो आई है, फिर कॉन्सोनेंट है, फिर ई है ना। आई फिर कॉन्सोनेंट फिर ई, तो ये हो जाएगा बाइक, है ना। बाइक, यहाँ पे आई हो जाता है, मैंने कहा आई, है ना। यहाँ पे आई की साउंड आती है यहाँ पे, ठीक है। KITE काइट, KITE काइट, NIKE नाइक, BITE बाइट, SITE साइट। अगर मान लो हमारा कॉन्सोनेंट में आई के बाद GH आ जाता है, उसके बाद T आ जाता है, तब हमारा GH साइलेंट होता है, तब उसे हम पढ़ते नहीं हैं, है ना। तो देखिए आई प्लस GHT, तो उसमें हम हमारा जो GH होता है उसे हम नहीं पढ़ते हैं, डायरेक्ट हम अपना वर्ड यूज़ करते हैं, लेकिन तब भी साउंड हमारी इन्हीं की तरह आती है, ठीक है। जैसे बाइक है, काइट है, नाइक है, इन्हीं की तरह साउंड आती है। जैसे आप देख सकते हो, आपने ये वर्ड तो पढ़ा ही है शुरू से ही, वाइट, है ना। उसके बाद FIGHT फाइट, यहाँ पे हम GH को नहीं पढ़ते हैं, WIT डायरेक्ट, FIT डायरेक्ट होता है हमारा, ठीक है। फाइट, RIGST राइट, MIGST माइट। तो आप देख सकते हैं कि हमने पिन, रिन, विन, किक, टिड, बिट, फिर उसके बाद आई प्लस कॉन्सोनेंट, फिर उसके बाद कॉन्सोनेंट के बाद ई है, तो उसको हमने पढ़ा बाइक, काइट, नाइक, बाइट, साइट। और आप यहाँ भी देख सकते हैं कि अगर हमारा आई फिर उसके बाद GST है, तब भी हमारा ऐसे रहेगा, ठीक है, वाइट। और एक वाइट हमारा ये वाला भी होता है, WHIT वाइट, वाइट मतलब कलर, जो वाइट कलर होता है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वाइट, फाइट, राइट, माइट। तो यहाँ पर अलग अलग वर्ड हैं, अलग अलग साउंड है इसकी। अगर आपको वीडियो समझ में आई हो, पसंद आई हो, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके और उनको इसका बेनिफिट हो सके। थैंक यू।